ठीक है बेटा, हल्की हल्की आ रही है ना। ये देख, जैसे मैं बोलूंगी वो तेज हो जाएगी। जैसे घुंघरू नहीं होता, ये देख, हाँ तो वही तो कह रहा हूँ, वो घुंघरू नहीं होता, घुंघरू बजता है। हाँ अब तो कहते क्लियर हो रही दोबारा है ना। अब घुंघरू 24 घंटे बज गए। राजीव कपूर, जय माता दी बेटा। ऐसा हो रहा है जैसे ऊपर से एक घुंघरू गिर दिया वो टन टन ऐसे कई सारे ऐसे टन टन टन, फिर वो क्लियर। हाँ, फिर एक लाइन में जाके वो। हाँ। चलो ठीक है बेटा, यूट्यूब पे आ जाओ, यूट्यूब पे